क्या आपने कभी गुजरात का फेमस स्ट्रीट फूड कच्ची दाबेली ट्राई किया है? इसके लिए सबसे पहले पैन में ऑयल लेंगे, उसमें दाबेली मसाला, गरम मसाला, इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखना है दाबेली मसाला बहुत जल्दी जल जाता है, तो गैस एकदम लो फ्लेम पे रखना। फिर उसमें बॉइल्ड एंड मैश्ड पोटैटोज और पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे खजूर इमली की चटनी और बाकी मेंशन किए हुए सारे इंग्रेडिएंट्स और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। खजूर और इमली की चटनी मैंने मेरे पेज पे डाला है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हो। मसाला कुक होने के बाद उसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। पीनट्स को ड्राई रोस्ट कर लेंगे और इसका स्किन रिमूव कर देंगे। अब लेंगे पैन में ऑयल, दाबेली मसाला, देगी मिर्च और ड्राई रोस्ट किए हुए पीनट्स और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बस रेडी हमारा मसाला पीनट्स। पोटैटो फिलिंग को मैंने प्लेट में अच्छे से स्प्रेड कर लिया था। फिर उस पे डेसिकेटेड कोकोनट, पीनट्स, प्याज, अनार और धनिया पत्ती से उसे गार्निश कर देंगे। अगर आप चाहो तो गार्निशिंग में ग्रेप्स भी यूज कर सकते हो। अब पाव को एल शेप में कट कर लेना है, जैसा वीडियो में दिखाया है। बस अब इसमें गार्लिक चटनी, मीठी चटनी, पोटैटो फिलिंग, पीनट्स, प्याज सबको डाल के अच्छे से फिल कर लेंगे। चटनी को मैं 2 बार फिल कर रही हूँ ताकि अंदर से ये ड्राई ना लगे। तो चलो अब एक टिप देती हूँ। ये रेसिपी में मेन इंग्रेडिएंट है शुगर और लेमन जूस। अगर ये कम ज्यादा हो गया तो खाने में उतना मजा नहीं आएगा। बस अब पाव को बटर में अच्छे से सेक लेंगे जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए, और लास्ट में इसे गार्निश करेंगे सेव से। अगर ये रेसिपी पसंद आई है तो फॉलो कर लो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।